300 वाट पे चलने वाला इन्वर्टर विंडो एसी हमारे पास पहुंच गया। अगर इसके जो है कैपेसिटी की बात की जाए तो 5000 BTU इसकी जो है तुलन कैपेसिटी है। अगर इसकी जो है रूम साइज की बात की जाए तो ये होता है 10x10, 10x12 रूम के लिए होता है। अगर इसकी जो है कंडीशन की बात की जाए तो स्क्रीन में आपको नजर आ रहा होगा, बिल्कुल जो है फ्रेश पीस है। 9x9, 10x जो है 10 इसकी जो है कंडीशन है, बिल्कुल जो है फ्रेश मॉडल है, 2024-25 के मॉडल है। अगर इसके जो है मॉडल नंबर की बात की जाए तो आप तो मॉडल नंबर इसका दिखाते हैं, ये देख रहे स्क्रीन में आप तो नजर आ रहा होगा 12/2024 का ये मॉडल है। बिल्कुल जो है फ्रेश से ऐसे लग रहा है जैसे ये यूज नहीं हुआ हुआ। अगर यही वाला एसी आप जो है परचेज करना चाहते हैं या फिर ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहते हैं, हमारा एड्रेस नोट कर लें। लाहौर लिबर्टी अराउंड बाउंड बीच सिटी प्लाजा है। शॉप नंबर LG4344 नंबर शॉप है, स्मार्ट इलेक्ट्रॉनिक स्टोर के नाम से। अगर आप ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहते हैं तो हमारा नंबर नोट कर लें 0327 8100 222, 0328 8100 222, 0329 8100 222। इन नंबरों पे जो है अपना ऑनलाइन ऑर्डर भी बुक कर सकते हैं और जो है लोकेशन भी मंगवा सकते हैं। अगर इनकी जो है प्राइस की बात की जाए तो 21,500 से हमारे पास प्राइस स्टार्ट हो रही है।